कुछ ऐसे गुनाह जो आपकी नेकियों को खत्म कर देते हैं। बैक बाइटिंग यानी गीबत, किसी की पीठ पीछे उसकी बुराई करना। जेलेसी, किसी से जलना या हसद करना। स्लैंडरिंग यानी तोहमत, किसी मासूम पर झूठा इल्जाम लगाना। फॉर्च्यून टेलिंग एंड एस्ट्रोलॉजी, फ्यूचर की किसी भी तरीके से प्रेडिक्शंस करना। स्वेयरिंग, अब्यूजिंग एंड कर्सिंग, गालियां देना या बद्दुआ देना। एंड लास्टली बुलिंग, किसी का मजाक बनाना। कोशिश करें कि आप इन गुनाहों से बचें।